बबीता जी चाटने का मौका कब दोगी? लगता है जेठा जी चाटने के बहुत शौकीन लगते हो। बबीता जी उस दिन आपकी याद में पूरी रात चाटता रहा, प्लीज आज चाटने का मौका दो ना बेबी। नहीं जेठा जी, आज घर पे नींबू और चाट मसाला नहीं है। मेरा भी बहुत मन कर रहा था, कल आ जाना, दोनों मिलकर चाटेंगे नींबू पर चाट मसाला लगा के। लो जेठा जी पैसे, अपने और बाबूजी के लिए चड्डी लेके आ जाना। बबीता जी मैं चाहता हूँ आपके लिए भी एक सुंदर सी अच्छी सी चड्डी लेके आ जाऊँ। जेठा जी आप भूल गए, रात आपके घर में पानी नहीं आ रहा था और आप मेरे घर नहाने आए थे और गलती से मेरी चड्डी पहन के चले गए। बबीता जी तुम मुझसे कितना प्यार करती हो? जेठा जी मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। बबीता जी मुझे एक चुम्मा चाहिए। नहीं जेठा जी, पहले एक मेरा काम करोगे? क्या बबीता जी? जेठा जी आपको मेरा बदबूदार पाद सूंघना होगा।